आज का नज़ारा बहुत ही अच्छा है टूरा टाउन का। तो व्यू देखो बहुत ही अच्छा है। सुबह का हो गया 7:30 बजे। तो हम निकल गया घर से। तो थोड़ा काम है, आज सुबह सुबह निकल गया क्योंकि मेरा गाड़ी का ब्रेक पैड का आवाज़ कर रहे हैं तो उसको चेंज करना है आज। तो इसलिए सुबह सुबह निकल गया। और ये देखो पूरा बाइक का लाइन लगा हुआ है और प्लस स्कूटी भी। रास्ता कंप्लीट भी नहीं हुआ, पूरा रखना शुरू कर दिया। तो ये देखो एक बाइक और ऑटो। तो मेरा गाड़ी निकलने नहीं मिल रहा है, हमें अभी पूरा ब्लॉक है। क्या करो, मजबूर आया नहीं और कॉल करेगा तो फ़ोन नंबर भी नहीं। बिना बारिश का पानी देखो कैसा गिर रहा है टीना का ऊपर से। पूरा मस्ती से हम लोग कपड़ा गाड़ी धुलाई कर रहे हैं अभी। देखो मैंने तो धुलाई कर लिया, मैंने धुलाई कर लिया और ये अभी धुलाई कर रहा है। ये बिना बारिश का पानी है। देखा बिना बारिश का पानी कैसा गिर रहा है। ये डर का मारे साला धुलाई नहीं कर रहा है अभी। कपड़ा देखने का डर से धुलाई नहीं कर रहा है अभी। गाड़ी पार्क कर लिया इधर। तो इधर गाड़ी पार्क कर लिया। तो मैकेनिक आया नहीं और सामान नहीं मिला अभी तक। बहुत दिन का बाद आराम से बैठ के जा रहे हैं हम अभी पीछे में। मजा से। और 3 वीडियो क्लिप मिला है आमपट्टी का, पूरा फ्लैट है। तो बाद में हम देखा रहेगा तो फ्लैट वाला वीडियो। तो ये है आमपट्टी लटरी गांव में। तो बहुत ही ज़्यादा पानी भर गया है। तो आप लोग देख सकते हैं अभी बहुत ही पानी बहुत भरा है। देखो लड़की लोग भी घूम रहा है इधर। देख फ्लैट में पूरा अवस्था पूरा खराब है। लातरी का हालात ये मेन रोड। थानेला भाई पाठी देवता वाला कोई के कमर भी नंबर भी मिला आगे की करते। और ये हो गया शिप्रा गाँव बोलता है। तो ये भी आमपट्टी एरिया में गिरता है। तो बच्चा देखा कैसा पानी फेंक रहा है। पूरा घर का अंदर पानी घुस गया है। हम जा रहे हैं अभी हवा खाना। तो मेरा गाड़ी का ब्रेक पैड खत्म, नया लगाएगा 1.5 साल का बाद। हम लोग थोड़ा रुका हुआ है अभी। तो थोड़ा देर बाद जाने वाला है हरनम में। तो हरनम से हम ब्रेक पैड लेगा, उसके बाद गाड़ी का ऑर्डर जाएगा, खुद का गाड़ी का ऑर्डर। तो जाके तो ब्रेक पैड लगाने के लिए देगा। तो फिर से नया होगा मेरा ब्रेक पैड। तो चलाने के लिए भी अच्छा लगेगा और लॉन्ग जर्नी के लिए भी कोई दिक्कत नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। तो हर समय अपना गाड़ी को ठीक रखना चाहिए, टाइम का हिसाब से, समय का हिसाब से
तो चेंज करना चाहिए, जो भी चेंज करना है। अगर गाड़ी मेंटेनेंस नहीं करेगा तो कैसे चलेगा? तो हर समय अपना गाड़ी को अच्छा से मेंटेन करना है, तभी तो गाड़ी चलेगा, नहीं तो नहीं चलेगा ना। तो हम आगे देखेगा। और थ्री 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 7 0 रिक्शा बहुत ही दाम ज़्यादा है रे, 3,370 रुपया। वाह क्या बात है, ले लो। तो बहुत ही ज़्यादा बुरा हाल है ब्रेक पैड का। तो ये देखो, वो खा लिया मेरा ब्रेक पैड, खा लिया। तो एक साथ का काम खत्म, चेंज कर लिया। বনাতে নেই বলে নাও না মানে পরে বানাবো, একবারই বানাবো, একবারই। পঙ্গ সম্রাট রাখাইছে 10 মিনিট। फिलहाल अभी चक्का खोल लिया हम लोग। तो अभी ये भी खुल रहा है, ये मेटल ব্ল্যাক বল मेटल निकल रहा है, मेटल। आराम जी दाम होबो এটা, आरामेर जी दाम होबो। तो पूरा का पूरा खा दिया, इस साइड का ज़्यादा खा दिया। हाँ, नसीब अच्छा है लगा नहीं है, ये प्लेट में लग गया। ये सिग्नल देता है प्लेट। तो ये देखो, ये जो प्लेट होता है, तो जब भी अगर ब्रेक पैड ख़त्म हो गया तो ये सिग्नल दे देता है, तो आवाज़ करता है, तभी चेंज कर लेना चाहिए। तब गाड़ी का मेंटेन, ब्रेक का मेंटेन अच्छा से रहेगा। तो मेरा तो पूरा खा दिया, क्योंकि 1.5 साल हो गया ना। अच्छा, और कितना दिन रहेगा? तो ये बिकॉज ब्रेक पैड चेंज कर रहा है, ब्रेक पैड लगा लिया, ब्रेक पैड लगाने का खत्म। तो अभी डालने वाला है ब्रेक वेल, तो देख के डालो कितना लगेगा, नहीं लगेगा। तो ये मेरा फर्स्ट टाइम है, जब से गाड़ी लिया तब से चेंज नहीं किया था ब्रेक पैड, तो आज मैं चेंज कर लिया। तो दाम भी इतना ज़्यादा दाम है ना, मत पूछो। 3,370 है सिर्फ ब्रेक पैड का दाम। रूम में पहुंच गया अभी, और कपड़ा चेंज कर लिया। तो अभी खाना खा के सो जाएगा। और आज का वीडियो थोड़ा अलग था। अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक, सब्सक्राइब एंड कमेंट ज़रूर करना, और शेयर करने के लिए मत भूलना।